हेलो दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर राजीव शेख और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल पर हम बात करते हैं अलग अलग बीमारियों के कारण, उनके लक्षण और बीमारियों के लिए घरेलू और उनके होम्योपैथिक इलाज के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बार बार डकार आने की प्रॉब्लम के लिए होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने जाना था कि बार बार डकारें क्यों आती हैं, और इस वीडियो को काफ़ी लोगों ने पसंद भी किया था। बहुत से लोग बार बार डकार आने की समस्या से परेशान हैं। काफ़ी लोग इस समस्या का इलाज जानना चाहते हैं। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे कुछ होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में जो बार बार डकार आने की समस्या का इलाज कर सकती है। वीडियो की शुरुआत में जो सिंगल होम्योपैथिक मेडिसिन्स मैं बताऊंगा, उस मेडिसिन्स के सिम्टम्स अगर आपसे मैच हो जाते हैं तो वो दवाइयाँ आप में बहुत अच्छा काम करेंगी। और अगर किसी को सभी सिंगल मेडिसिन्स में से कोई भी दवा अपने आप से मैच होती हुई नहीं दिखाई देती है तो वीडियो के लास्ट में मैं उन लोगों के लिए एक होम्योपैथिक दवाइयों का कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगा जो किसी भी किस्म की डकार की समस्या को हल कर सकती है। अगर आप मेरे बार बार डकार आने के कारण का पुराना वीडियो देखना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दे दूंगा। उसके ऊपर क्लिक कर कर आप पहले उस वीडियो को देख लें तो आपको ये वीडियो बहुत आसानी से और पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। डकार आने पर आमतौर पर यह समझा जाता है कि जो खाना हमने खाया है वो हजम हो गया है। ये हमारे सिस्टम का सिग्नल है कि अब हमें और खाना नहीं खाना है। लेकिन ऐसा नहीं है। जब कोई इंसान खाना खाते वक्त या उसके बाद बार बार डकार लेता है तो इसका मतलब है कि उसने खाने के साथ ज़्यादा क्वांटिटी में हवा निगल ली है। जब हम हवा निगलते हैं तो उसी तरीके से उसे बाहर भी निकालते हैं। इसलिए जब ये मुंह से बाहर निकलती है तो हमें डकार आती है। ये पेट से गैस को बाहर निकालने का एक नेचुरल तरीका है। अगर पेट से गैस बाहर ना निकले तो ये कई तरीके की पेट की समस्या को जन्म दे सकती है, जैसे कि पेट में दर्द का होना, अफरा का होना। लेकिन जब डकार अधिक आए तो इसके पीछे डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपरी भाग से रिलेटेड कुछ बीमारियां जैसे कि पेप्टिक अल्सर या गैस्ट्राइटिस जैसी समस्या भी हो सकती है। जब लगातार डकार आती है तो लोग बेचैन हो जाते हैं और उन्हें समझ में नहीं आता है कि इन्हें कैसा रोका जाए। डकार में पेट की गैस को मुंह से निकाला जाता है जिससे कभी कभी अजीब सी आवाज़ और स्मेल भी होती है। डकार आने का संबंध सीधा पेट से है। जब पेट में कोई गड़बड़ी शुरू होती है तब इस प्रकार की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। आइए जानते हैं होम्योपैथिक में डकार के लिए इस्तेमाल होने वाली सबसे पहली और सबसे कारगर होम्योपैथिक दवा के बारे में। वो है नक्स वोमिका 200। अगर मरीज को डकार में कड़वा और खट्टा पानी आता है, खाने के बाद जी मचलाता है, उल्टी करने की इच्छा होती है, पेट में गैस ऊपर की ओर आती है और छोटी पसलियों को दबाने लगती है, तो ये दवा काफ़ी इफ़ेक्टिव है। इस दवा का मरीज़ का मिजाज शीत प्रकृति का होता है। वो ठंड सहन नहीं कर पाता है। ये हर एक बात में कुछ ना कुछ गलती निकालते रहता है। ये मिजाज से बड़ा सावधान और ईर्ष्यालु होता है। छोटी सी बात पर गुस्सा हो जाने वाला, किसी भी काम को लेकर ज़्यादा एक्साइटेड हो जाने वाला और हमेशा नाराज़गी, परेशानी और दुख में रहता है। इसका मरीज़ दुबला पतला होता है और हर बात में जल्दबाजी करता है। दूसरी होम्योपैथिक दवा जो बार बार डकार के समस्या के लिए काम आती है वो है अर्जेंटिकम नाइट्रिकम 200। बड़ी बड़ी, ज़्यादा लंबी और बिना किसी तकलीफ के आने वाली डकार के लिए दवा कारगर है। इसकी मरीज़ के हर बार के भोजन के बाद उसे ऊंची ऊंची डकारें आती है। इस मरीज़ की डकार पहले रुकी रहती है लेकिन जब निकलना स्टार्ट होती है तब बड़ी ज़ोर की और ज़ोरदार आवाज़ से निकल पड़ती है। इसके मरीज़ का अगर मिजाज देखा जाए तो इसे मिठाइयाँ, मीठी चीज़ें पसंद होती है। ये हर काम में जल्दी करता है और हर बात में शक जताने की आदत इससे होती है कि कहीं बुरा ना हो जाए। इसे ऊंची जगहों पर, मकान की मुड़े पर खड़े होने से डर लगता है। मरीज़ उष्ण प्रकृति का होता है। इन लक्षणों के साथ साथ अगर पेट का अफरा हो जाए और डकार आए तो ये औषधि काफ़ी लाभकारी होती है। तीसरी होम्योपैथिक दवा जो बार बार डकार की समस्या के लिए काम आती है वो है पल्सेटिलर 200।
इसमें मरीज़ को शाम के वक्त डकारें ज़्यादा आती है। ये कड़वी और खट्टी होती है। डकारों में पहले के खाए भोजन का स्वाद मरीज़ के मुंह में आता है। इस दवा के मरीज़ के मिजाज को अगर देखा जाए तो इसका मरीज़ का मुंह सूख जाता है, लेकिन उसे प्यास नहीं लगती है। मरीज़ को घी, चर्बी, मक्खन जैसी चीज़ें पसंद नहीं होती हैं। केक, पेस्ट्री, पराठा, रबड़ी, मलाई अगर ये मरीज़ खा ले तो उसका पेट ख़राब हो जाता है। इस दवा के मरीज़ को भूख नहीं लगती, प्यास नहीं लगती, कब्ज़ की समस्या भी नहीं रहती है। ये सरल स्वभाव का होता है, बात कहने पर झट से मान जाने वाला, आसानी से रो पड़ने वाला, और इस मरीज़ को ठंडी और खुली हवा पसंद होती है। ये हर किसी से सहानुभूति चाहता है। ये मरीज़ हर काम को निश्चिंत होकर करता है और किसी भी काम में कभी जल्दबाजी नहीं करता है। फोर्थ होम्योपैथिक मेडिसिन जो बार बार डकार आने के लिए काम आती है वो कार्बोविश 200। इस मरीज़ का पेट इस हद तक गैस से भर जाता है कि पेट का ऊपर का हिस्सा फूल जाता है। पेट में जलन होने लगती है, लगातार डकारें आती रहती हैं। अपचन में डकारों के साथ मुंह में पानी आ जाता है, अपच का मरीज़ हो जाता है। ये मरीज़ घी, मक्खन, दूध पसंद नहीं करता है। इसे मीठी और नमकीन चीज़ें पसंद होती है, साथ ही साथ इसे कॉफ़ी भी बहुत पसंद होती है। इसके मरीज़ को डकार से राहत मिलती है, यहाँ तक कि सिर दर्द, गठिया का दर्द भी डकार आने से कम हो जाता है। मरीज़ हर समय डकार लेते रहता है, जब देखो जब डकार डकार डकार। पांचवी होम्योपैथिक दवा जो बार बार डकार की समस्या के लिए काम आती है वो है कार्बो एनेमलिस 200। पेट के ऑपरेशन के बाद जब पेट गैस से फूल जाता है तब इस दवा की 200 पोटेंसी की सिर्फ एक डोज चमत्कारिक फ़ायदा देती है। वो देखते ही बनता है। अगर गैस पेट से उठकर गले की नली में आकर फंस जाए तो ये दवा बहुत शानदार काम करती है। 6 होम्योपैथिक मेडिसिन जो बार बार डकार के समस्या के लिए काम आती है वो चाइना 200। इस दवा के मरीज़ को पूरे पेट में गैस भर जाती है और डकारें आती है। पेट में कड़वा पानी ऊपर उठ आता है, लेकिन मरीज़ को आराम नहीं मिलता है, उसे हिचकियाँ आती है। इस दवा के मरीज़ को फल नहीं पच पाते हैं, फल खाने से इसकी परेशानी बढ़ जाती है। 7वीं होम्योपैथिक दवा जो बार बार डकार की समस्या के लिए काम आती है वो है फास्फोरस 200। इसमें मरीज़ को बहुत डकार आती है, कभी खाए हुए पदार्थ की उछाल आ जाती है, पेट में जलन होती है, तेज़ प्यास होती है, मरीज़ ठंडा बर्फीला पानी पीना चाहता है। इससे उल्टे लक्षण भी कभी कभार उसमें दिखाई देते हैं। कुछ मरीज़ को पानी को देखने तक जी नहीं चाहता है, वो पानी के नाम से ही उनका जी मचलाने लगता है। नहाते वक्त भी वो पानी को देख नहीं पाते, इसलिए आंखें बंद करके नहाते हैं। पानी पेट में पड़े पड़े गर्म हो जाता है तो तब उसे पेट अंदर रोक नहीं पाता है और मरीज़ उल्टी कर देता है। पेट में ठंड इतनी ज़्यादा होती है कि पेट दर्द आइसक्रीम या ठंडी चीज़ें लेने से ठीक हो जाता है। तो दोस्तों ये थी कुछ सिंगल होम्योपैथिक मेडिसिन जो बार बार डकार आने की समस्या में काम आती है। लेकिन अगर आपको इन सभी दवाइयों में से किसी भी दवा से अपने लक्षण मैच नहीं हो रहे हैं तो आप एक होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें 2 दवाइयाँ हैं। एक है कार्बोविश 200 और दूसरी है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 25। इन दोनों दवाइयों के डोज की अगर हम बात करें तो आपको कार्बोविश 200 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 2 बार ज़बान पर टपकानी है और बायो कॉम्बिनेशन 25 की 4 गोली 3 बार मुंह में डालकर चूसनी है। इन दोनों दवाइयों के इस्तेमाल से आपकी बार बार डकार आने की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होंगी। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपके हर एक सवाल का जवाब दे सकूँ। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना ना भूलें और इसे आगे ज़रूर शेयर करें ताकि बार बार डकार आने की परेशान लोगों का किसी का फ़ायदा हो सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।